LDS ऑफ, ये गलत हो गया, STARS, अच्छा TD। और जब वर्ड्स आपके गलत होंगे ना तो आपके ऊपर प्रेशर आएगा कि अरे यार ये गलत हो गया, उस प्रेशर को नहीं लेना है और बस ये दिमाग में रखना है कि आगे जो वर्ड है वो गलत ना हो, बस है ये पिछले वाला वर्ड का कुछ भी माइंड में नहीं आना चाहिए। अगर आ गया तो आप समझ लो वहीं फंस गए। बात समझ में आ रही? OPPORTUNITY NKS 2A